जो लोग विंटर्स में सर्दी जुकाम से हमेशा परेशान रहते हैं या बढ़ते AQI और पोल्यूशन से और एलर्जी से परेशान हैं, उनके लिए बताती हूँ घर पे सिंपल सी पोटली थेरेपी। बस एक कॉटन के रुमाल में अजवाइन और लौंग लेके उसे बांध ले और छोटी सी पोटली बना ले। अब इसे तवे पे थोड़ा थोड़ा सेक ले। अब इसकी फ्यूम्स को इनहेल भी कर सकते हैं और नाक और चीक्स के आसपास इससे सिकाई भी कर सकते हैं और थोड़ी देर में आप देखोगे कि वहाँ पसीने आने लग गए हैं। और अगर अपने छोटे बच्चे को आप बार बार दवाई नहीं देना चाहते तो ये थेरेपी उनके लिए भी है। तो इन छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स की इम्पोर्टेंस को समझो और फॉलो करो अनुष्या आयुर्वेदा।